Good evening, everyone. Welcome to ProTalent, and I am Nitin Parmar. I welcome you all for this wonderful session. This is our third module on reading comprehension. Dosto, as per our schedule, we are, you can say, doing this module on, you can say, different types of RCs. Yes, there are primarily two types. One, which is fiction, other is non-fiction. Today, I'm going to deal with exclusively fiction-based RC passages. Fiction, which means story-based. Yes or no, my dear students? I'm sure you understand that in your examination, you get RCs, and these RCs may come from varieties of the sources. What is fiction? Okay. So, my dear students, I am going to deal with one of the wonderful methods. Dosto, मैं आज आपके सामने क्या बात करूंगा, आई विल हेल्प यू टू डिकोड द फिक्शन बेस्ड आरसीज। कैसे करेंगे, ठीक है, उसका मैं मेथड आपको दो मिनट में बताता हूं। ठीक है, सबसे पहले हम समझते हैं दोस्तों कि हमारे पास टाइप्स ऑफ आरसी पैसेज में वी हैव जनरली अ फिक्शनल स्टोरीज। ठीक है, यू गेट स्टोरीज, ओके, यू गेट सम काइंड ऑफ प्लेस, ओके, दिस इज बेसिकली इन द फिक्शनल पार्ट। In a non-fictional front, you generally get analysis, you get a problem-solving method, you generally find cause and effect relationship, ठीक है, all those issues are part of it. आज हम non-fictional के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, आज हम बात करने वाले हैं fictional point के ऊपर, and more importantly, we have to learn the elements of fiction. We are developing a very interesting method to solve RC, my dear students. Okay, after today's discussion, I'm sure it will be very easy for you to decode the questions related to fictional RC. I'm sure about it. Okay, क्योंकि दोस्तों हम उसके बहुत basic में जाकर बात करने वाले हैं. What are we trying to learn? We're trying to learn the elements of फिक्शनल राइटिंग, यस, ठीक है, उससे क्या होगा, व्हेन वी आर रीडिंग समथिंग वी विल ट्राई एंड अंडरस्टैंड फ्रॉम दोस एलिमेंट पॉइंट ऑफ व्यू। हमारी नजर उन शब्दों पे जाएगी, हमारी नजर उस शब्दों को हमारे दिमाग में उस एलिमेंट्स के द्वारा कनेक्ट करने की कोशिश करेगी, यस, एंड देयर बाय वी विल बिकम वेरी फास्ट, वी विल बिकम बेटर, वी विल बिकम एक्यूरेट in terms of answering this. So my dear students, okay, I'm sure you must be ready with this idea. Fictional passages, okay, they are very important in your CLAT examination, they are very important in your SAT examination, they are very important in your IIM IPM examinations, okay, they are also very important in your CAT examination as well, yes or no. However, in a GMAT examination, you generally do not find questions which are based on fiction, you will generally find questions which are based on non-fictional category. Yes or no? I think that is very clear to you. Great. So, my dear students, if you are targeting this examination, you must focus on it. CLAT mein, on an average, 50% questions are coming from fiction. SAT, 50% questions. Okay. In IIM, IPM, they will do not. Around 30-40% in a CAT, one passage is generally coming from this particular area. So, my dear students, make sure that you try and learn this method. So, what I'm going to do is I'm going to talk about elements of a fiction. Okay, I'm sure. Okay, when you read stories, when you read novels, when you watch web series, when you watch movies, you know these elements are there. But when we read RC, ठीक है, we don't apply this idea. Okay, so for example, who are the characters? Who is the main character? Who is the supporting character? That plays a very important role. Yes or no? That means the name, someone who is protagonist, someone who is antagonist, that will help us to develop the kind of statements being provided by the, you can say, protagonist, and how that statement will impact antagonist. Okay. What is a problem or conflict? What is a plot? What is a solution? What is a point of view? ठीक है, what is the theme? ये सब elements हैं। हम इन elements को
अभी डिटेल में देखेंगे. माय डियर स्टूडेंट्स, लर्निंग द एलिमेंट्स, ठीक है, हाउ दिस एलिमेंट्स विल इंपैक्ट स्टोरीज और हाउ आर दे पार्ट ऑफ दैट फिक्शन गिव्स अस डीपर इनसाइट अबाउट द एंटायर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. ठीक है, लेट मी हेल्प यू टू अंडरस्टैंड दिस. फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहली चीज है कैरेक्टराइजेशन. ठीक है, इट मीन्स बाय विच राइटर्स प्रेजेंट एंड रिवील द कैरेक्टर. समटाइम्स बाय डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन, समटाइम्स दे आर शोइंग कैरेक्टर इन एक्शन, और समटाइम्स बाय प्रेजेंटेशन ऑफ अदर कैरेक्टर्स हु हेल्प देम टू डिफाइन दैट कैरेक्टर. माय डियर स्टूडेंट्स, कैरेक्टर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज लेट्स से इफ यू आर एबल टू फाइंड आउट हु इज अ मैटर, ओके, thereby you will be in a position to find out who is the center, who is at the center of this story. Okay, what is the action is doing? Protagonist ka action will be positive, antagonist ka you can say action will be developing conflict in the story. Okay, so I think this is very important. Okay, by knowing this, understand this, by knowing this you will be in a position to understand the background of the story. You will be in a position to connect their actions which will be presented in the future. Yes or no? So this is very important. Okay, dosto, sometimes some dynamic characters are provided through which we will get to know their attitude, we will get to know their purpose, we will get to know what they mean, theek hai, by the particular word. Agar wo kahin pe satak rahe, ठीक है, या कहीं पे एंग्री होते हैं, ठीक है, या कहीं पे सैड होते हैं, उस सैड एंग्री या सटायर या जो भी एटीट्यूड वो दिखाते हैं या जो भी फीलिंग वो दिखाते हैं, उसके पीछे का पर्पस क्या है. ठीक है, हाउ द स्टोरी प्रोग्रेस, दैट इज नोन टू अस, दैट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड दिस. ओके दोस्तों, हम जिस तरीके से ये आरसी करने की कोशिश कर रहे हैं, बिलीव मी नोबडी इन द एंटायर कंट्री टीचेस यू इन दिस वे. आप कहीं पे भी कोचिंग कर रहे होंगे और वहां पे आपको फिक्शनल पैसेजेस के बारे में कभी भी ट्रेनिंग नहीं मिलेगी, और अगर ट्रेनिंग मिलेगी भी तो भी इस तरीके से नहीं मिलेगी जो आपको सही इंफॉर्मेशन दे पाए. ओके, सो बिलीव मी माई डियर स्टूडेंट्स, बी पार्ट ऑफ दिस कोर्स. दिस कोर्स विल एक्चुअली चेंज द अप्रोच towards your RC, it will improve your accuracy level, it will help you to grow in a big way. So my dear students, be part of this. Is session ko regularly live dekhte aaiye. Okay, do not miss out these sessions, these are very crucial. So first part is character. Dosto, character aapko madad karta hai ki jo bhi sentences character ke dwara bole jayenge ya jo bhi action unke dwara kari jayegi, uska पर्पस क्या है, वो पॉजिटिव है, वो नेगेटिव है, ठीक है, वो क्या करेगा वो आपको पता चलेगा. नंबर टू, यू कैन से नंबर टू, आयरनी. दोस्तों, हर एक फिक्शन का एक परस्यूसिव क्वालिटी होती है आयरनी. ठीक है, जनरली इट इज नॉट प्रेजेंट इन एवरी वे, बट इट हेल्प्स अस. ठीक है, इट हेल्प्स अस टू नो लॉट. जनरली आयरनी अपीयर्स इन थ्री वे, इन वर्क्स लैंग्वेज के अंदर आयरनी आती है, या कभी कभार उसके इंसिडेंट में आती है, या कभी कभार उसके पॉइंट ऑफ व्यू में आती है. इन वॉट एवर फॉर्म आयरनी कम्स, ठीक है, आयरनी हेल्प्स अस टू कॉन्ट्रास्ट और डेवलप डिस्क्रिपेंसीज बिटवीन द स्टोरीज, विद इन द स्टोरी. यस और नो, इज दिस कंफर्टेबल? यस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों. आयरनी इज अ कॉन्ट्राडिक्शन. ठीक है दोस्तों, इट इज अ कॉन्ट्रास्ट. ठीक है, कैसा? फॉर एग्जाम्पल, देन यू नो आयरनी इस पर्टिकुलर पैराग्राफ के अंदर है, सो देन यू नो दैट वॉट ऑथर सेज और वॉट वन ऑफ द कैरेक्टर हैज सेड, बट वॉट इज एक्चुअल मीनिंग ऑफ इट. ओके, सो दैट इज कॉल्ड वर्बल आयरनी, शब्दों के द्वारा. ये जगह पे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, क्योंकि वहां पे कहीं पे कॉन्ट्राडिक्शन क्रिएट हो गया. आई थिंक दिस इज प्रीटी क्लियर. ठीक है, ओके, सिमिलरली वॉट इज एक्सपेक्टेड टू हैपन and what actually happens, which is situational irony. ठीक है, irony create हुई, contradiction हो गया. Contradiction हो गया कैसे? कि भाई it is expected and the
character of the story expects something, but in reality, something else is happening. Okay, this is situational irony, or sometimes between what character believes or says and what the reader understands to be true. This is dramatic irony. ठीक है दोस्तों, अगर आप ये irony ढूंढ पाएंगे, जरूरी नहीं है हर पैसेज में हो. आज मैं आपके लिए 3 पैसेजेस लेकर आया हूं, हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. ठीक है, फिक्शन के क्वेश्चंस हम साथ में सॉल्व करेंगे. यस नो, देन यू विल गेट टू लर्न अ लॉट फ्रॉम दिस. यस नो, सो देयर बाय यू विल बी इन अ पोजीशन टू आइडेंटिफाई इफ देयर इज आयरनी प्रेजेंट. आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दैट टू यू कि वो आयरनी वर्बल थी या सिचुएशनल थी या ड्रामेटिक. याद रखिएगा, इसको नोट करते चलिए. वॉट एवर आई एम शोइंग टू यू, प्लीज राइट इट इन योर कॉपी. ओके, सो व्हेन नेक्स्ट टाइम you are solving some questions for fiction based RCs, you will try and apply this. You will yourself check ki ye method aapko madad kar rahi hai ki nahi kar rahi hai. Okay dosto, ye samajhiye, non fiction ka method alag hota hai, non fiction RC solve karne ka method alag hai, fiction ke piche ka method alag hai. Theek hai, so dosto aapko agar element pata hoge to aapko pata chalega ki exactly kya kahani chal rahi hai. रिया पूछ रहे सर, आयरनी प्ले अ मेन रोल इन द फिक्शन पैसेज. ठीक है, समटाइम्स अगर आयरनी होगी तो मेन रोल प्ले करेगी करेगी, क्योंकि उसी के ऊपर तो पूरा पैराग्राफ बना के रखा होगा. ये सर हो ग्रेट. देन स्टाइल ऑफ द ऑथर. ठीक है, द स्टाइल द राइटर चूजेस इज द काइंड ऑफ वर्ड्स इज यूजिंग. ठीक है, द काइंड ऑफ वर्ड्स इज अरेंजिंग इन द सेंटेंस. ठीक है, ओके, एंड ही एक्सप्लॉइट्स द वर्ड का सिग्निफिकेंस, दैट इज कॉल्ड स्टाइल. दोस्तों ये जो स्टाइल है ना, ठीक है, ऑथर की जो स्टाइल है बेसिकली वो शब्दों से पता चलती है. ठीक है, या किस तरीके से शब्दों का प्रयोग हुआ, या किस तरीके से शब्दों को लेकिन से मिक्स किया गया, या किस तरीके से उस शब्द को एक्सप्लॉइट किया गया है. ठीक है, वहां से ऑथर की स्टाइल समझ में आती है. ये सुनो, आप देखते होंगे, आप सटायर सुनते होंगे. ये सुनो, जैसे फॉर एग्जांपल स्टैंड अप कॉमेडियंस, ये सुनो आप सुनते होंगे. ओके, उन्होंने किस तरीके से शब्दों का प्रयोग किया. ठीक है, एक बहुत ही फेमस स्टैंड अप कॉमिक करते हैं वरुण ग्रोवर, आपने नाम सुना होगा. ठीक है, आई वॉज रिसेंटली वॉचिंग एक्ट जहां पे ये बोलते हैं कि हमारे मोदी जी, बिकॉज ही इज जनरली डूइंग सटायर ऑन मोदी जी. ठीक है, और वो बोलते हैं कि भाई मोदी जी ऐसे ही कुछ नहीं बोलते. ठीक है, वो बहुत डीप में कुछ बोलते हैं. जब उन्होंने इंडिया और कनाडा रिलेशनशिप के बारे में बोला कि जब ए प्लस बी होल स्क्वायर के अंदर इंडिया और कनाडा का रिलेशनशिप है लाइक 2AB जैसा. ठीक है, ऐसा वरुण ग्रोवर ने बहुत मजेदार से कॉमेडी करी थी उस पर्टिकुलर चीज के ऊपर. यस नो, सो दोस्तों वहां पे उन्होंने इस बात को यूज किया कि मोदी साहब कोई भी चीज ऐसे ही नहीं बोलते हैं, उस चीज का बहुत डीप मीनिंग होता है. ठीक है, और मैं ये ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं कि ये 2AB का क्या मतलब होता है. ये सुनो, सो वहां पे उन्होंने उस मोदी साहब बहुत डिटेल में और बहुत डीपली कुछ बोलते हैं, इस बात को उन्होंने एक्सप्लॉइट करने की कोशिश. ये सुनो, बात को उन्होंने एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करी. ठीक है, यू माइट हैव सीन कुणाल कामरा का कुछ एक वीडियो, यहां पे ही इज बिकमिंग एंटी मोदी एंड ही इज फोकसिंग ऑन वो अंधभक्तों के ऊपर कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है. ये सुनो, जब वो अंधभक्तों के ऊपर कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है, दिस इज वेयर ही एक्सप्लॉइट्स द आइडिया ऑफ अंधभक्त. ये सुनो, सो दोस्तों वो क्या शब्दों को एक्सप्लॉइट किया, That is the style. Remember, style varies. ठीक है, जैसे ये 2020 का Nobel Prize for Literature was given to a lady. ठीक है, she had a unique style. The way she used those words and helped people to understand. ठीक है, the pain of women. ठीक है, in a particular era, that is very important. So that is about style. स्टाइल शब्दों से पता चलती है, और ये शब्दों के ऊपर ध्यान रखना बहुत जरूरी है. मैं आपको बताऊंगा आज अलग अलग स्टाइल्स
किस तरीके से ऑथर एक पर्टिकुलर आइडिया देता है और हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये स्टाइल है या नहीं। रिया, बिल्कुल, हम आते हैं उस बात के ऊपर, टोन के ऊपर आके हम बात करते हैं। थीम, दोस्तों, व्हाट इज द थीम? इट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। व्हाट इज द सेंट्रल आइडिया ऑफ अ स्टोरी? ठीक है, आप बहुत सारी कहानियां पढ़ते होंगे और मुझे लगता है कहानियां पढ़नी चाहिए, ठीक है, नॉवेल पढ़नी चाहिए, शॉर्ट स्टोरीज पढ़नी चाहिए, ठीक है, आपको इससे बहुत सारी चीजों का जानकारी डेवलप होगा। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एट द सेम टाइम यू विल बी इन अ पोजिशन टू लर्न अ लॉट अबाउट दिस एलिमेंट्स ऑफ फिक्शन। इट इज वेरी क्रूशियल दैट यू मस्ट रीड दिस काइंड ऑफ नॉवेल्स, शॉर्ट स्टोरीज, दैट विल हेल्प यू टू डेवलप दिस एलिमेंट्स ऑफ फिक्शन। जैसे फिक्शन इज रेयरली रिप्रेजेंटेड एट ऑल, क्योंकि जनरली आप आरसी करते हो तो आपको एक एब्स्ट्रैक्ट स्टोरी मिलती है, ओके, एक एब्स्ट्रैक्ट स्टोरी मिलती है, आपको उसका एक यूनिफाइंग पॉइंट कभी मिलता नहीं है, ये सुनो, ठीक है, उसका प्लॉट, कैरेक्टर, एक यूनिफाइंग पॉइंट नहीं मिलता है। हालांकि पूरे स्टोरी का यूनिफाइंग पॉइंट नहीं मिलता है, पर एटलीस्ट उस पैसेज में जितना भी पार्ट आपको बताया उतने पार्ट का एक थीम तो आपको जरूर मिलता है। Yes or no? This is very crucial. So make sure that you focus on the theme. At the same time, tone. Dosto, tone is an implicit attitude. It is not explicit attitude. Samajhiye, style is many times is very explicit. Style is many times very explicit. But while if we talk about tone, okay, tone is not very explicit. Okay, it is generally the kind of words used about people, about places, about events. Okay, that helps us to identify what author is trying to tell. Okay, okay, they say, it is inconceivable. It is inconceivable in the mind of, you can say, people. Okay, it is inconceivable in the mind of people who believe that free market prevails. It is inconceivable in the mind of people who believes free market exists. Okay. For them to understand that socialism, welfare state exists. Okay. Okay. It is really not possible for them to digest. Okay. It is inconceivable. Word use kar diya, inconceivable. Okay. वहीं से पता चला कि वो लोग उस तरीके के विचार दिमाग में लेकर आ ही नहीं सकते हैं। इट इज इनकंसीवेबल फॉर देम। ओके, सो दैट मींस इट इज, यू कैन से सेइंग दैट कि ये लोग ये बात तो मान ही नहीं सकते। ओके, सो दैट मींस इट इज सेइंग दैट दे आर नॉट, मतलब द ऑथर इज नॉट पॉजिटिव अबाउट देम। ओके, ऑथर सेज कि इनकी बातों को तो कोई तरीके से मान ही नहीं सकते। ठीक है दोस्तों, टोन अलग अलग हो सकता है, सीरियस हो सकता है, आयरनिक हो सकता है, सैड और हैप्पी हो सकता है, एंग्री और अफेक्शनेट हो सकता है, बीटर और नॉस्टैल्जिक हो सकता है। दोस्तों, ये एक तरीके का एटीट्यूड क्रिएट करता है, एक तरीके की फीलिंग क्रिएट करता है। दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, फिक्शन के अंदर जो टोन है वो शब्दों से पता चलता है, और ये टोन, ठीक है, एक तरीके का एटीट्यूड, एक तरीके की फीलिंग क्रिएट करता है। वी नीड टू डेवलप दैट आइडिया। दोस्तों, हम आपके सामने कुछ पैसेज यहाँ पर रख रहे हैं, ये सुनो, ठीक है, उस पैसेज के बाद आई विल बी शोइंग यू सम क्वेश्चंस, ठीक है, और वो क्वेश्चन के बेसिस के ऊपर हम आंसर देने की कोशिश करेंगे। ओके, चलिए, ग्रेट, लेट्स रीड दैट। पहला पैसेज है, हम साथ में पढ़ते हैं, हम पढ़ते पढ़ते इसको समझने की कोशिश करते हैं कि जो भी हमने सीखा, कैरेक्टर, आयरनी, थीम, स्टाइल, टोन, ठीक है, ये सब हम समझने की कोशिश करते हैं। ओके, चलिए, ग्रेट, ओके, दिस लॉन्ग लेटर इज बिकॉज आई एम राइटिंग बिफोर ब्रेकफास्ट। ठीक है, ये लंबा लेटर है, ठीक है, क्यों लंबा है? बिकॉज आई एम राइटिंग इट बिफोर ब्रेकफास्ट। ओ, द ब्यूटिफुल वाइन लीव्स, ओके, आई एम श्योर यू अंडरस्टैंड वाइन लीव्स, द हाउस इज कवर्ड विथ वाइन, आई लुक्ड आउट अर्लियर एंड मिसेस विलकॉक्स was already in. दोस्तों, ये जो भी मैं आपके सामने यहाँ पे बातें कर रहा हूं, प्लीज उसको नोट करिएगा, ठीक है, दिमाग में याद रखिएगा, ठीक है,
सो यहाँ पे ऑथर कुछ लंबा लेटर लिख रहा है. ही इज इन मिसेस विलकॉक्स हाउस एंड देयर इज गार्डन एंड दैट इज एंटायरली कवर्ड विथ वाइन. शी एविडेंटली लव्स इट. विलकॉक्स लव्स द वाइन. नो वंडर शी समटाइम्स लुक टायर्ड. ठीक है, क्यों टायर्ड है? क्योंकि उसको वो गार्डन पसंद है. ये सुनो, गार्डन पसंद है तो गार्डन का काम करती होगी. ये सुनो, एंड देयर बाय शी लुक्स टायर्ड. शी वाज वाचिंग द लार्ज रेड पॉपीज कम आउट. देन शी वॉक्ड ऑफ द लॉन टू द मीडो हुज कॉर्नर टू द राइट आई कैन जस्ट सी. ये सुनो, सो शी सॉ रेड पॉपीज कमिंग आउट. देन शी वॉक्ड टू द लॉन टू द मीडो हुज कॉर्नर टू द राइट आई कैन जस्ट सी. ओके, ट्रेन ट्रेन वेंट हर over the soaking grass and she came back with her hands full of hay that was cut yesterday I suppose for rabbits or something as she kept on smelling it. ठीक है, तो उन्होंने उस चीज को काटने के लिए, ठीक है, वो एक लॉन के कोई दूसरे साइड पे गई. अब उसको बहुत काम करना पड़ता था, ठीक है, चलना पड़ता था. ठीक है, she cut those grasses. okay, she took those grasses. वो सूंघ रही थी इसकी वजह से उनको लग रहा था दैट दोज ग्रासेस आर मेंट फॉर रैबिट्स. द एयर हियर इज डिलीशियस. लेटर ऑन आई हर्ड द नॉइज ऑफ क्रॉकेट बॉल्स एंड लुक्ड आउट अगेन एंड इट वॉज चार्ल्स विलकॉक्स प्रैक्टिसिंग. ठीक है, दे आर कीन ऑन ऑल गेम्स सो देर वॉज क्रॉकेट बॉल्स. ठीक है ना, लुक्ड आउट अगेन तो वहां पे चार्ल्स विलकॉक्स था, वो कुछ प्रैक्टिस कर रहा होगा. वेरी सीरियस अबाउट पर्टिकुलर गेम. प्रेजेंटली ही स्टार्टेड स्नीजिंग एंड हैड टू स्टॉप. अभी वो स्नीजिंग करता है इसलिए रुक गया. देन आई हियर मोर क्लिकिंग एंड इट इज मिस्टर विलकॉक्स प्रैक्टिसिंग एंड देन अ टिश्यू ही हैज टू स्टॉप टू. उसको रुकना पड़ा. अ टिश्यू ये बात समझ नहीं आई? ये सुनो, ठीक है, वो प्रैक्टिस कर रहा था बराबर है और उसको रुकना पड़ा. देन एवी कम्स आउट एंड डज सम कैलिस्थेनिक एक्सरसाइज ऑन मशीन दैट इज स्टैक्ड ऑन टू इट्स ए ग्रीन गेज ट्री. दे पुट एवरीथिंग टू यूज एंड देन शी सेज अ टिश्यू एंड इन शी गोज. ओके, सो बेसिकली उसने स्नीजिंग से उसने रोका. रोकने के बाद वो वापस अपनी प्रैक्टिस पे लग गया. ठीक है, तो टिश्यू आया कहां से? ईवी कम्स आउट. सो मिसेस विलकॉक्स का हाउस होगा, वहां पे ये मिस्टर विलकॉक्स होंगे एंड ईवी होंगी. दे कम आउट. देयर सम कैलिस्थेनिक एक्सरसाइज ऑन द मशीन इज टैग्ड ऑन टू द ग्रीन गेज ट्री. दे पुट एवरीथिंग टू यूज एंड देन शी सेज अ टिश्यू एंड शी गोज ऑन. सो पॉसिबली उसने वहां जो लीव्स होंगे वो लीव्स को टिश्यू के तरीके से यूज किए होंगे. एंड फाइनली मिसेस विलकॉक्स रीअपियर्स. ट्रेन ट्रेन शी स्मेलिंग हे एंड लुकिंग एट द फ्लावर्स. आई इन्फ्लिक्ट ऑल दिस ऑन यू. मैं आपको ये सब इसलिए बता रहा हूं बिकॉज वंस यू सेड दैट लाइफ इज समटाइम्स लाइफ एंड समटाइम्स ओनली अ ड्रामा एंड वन मस्ट लर्न टू डिस्टिंग्विश द अदर फ्रॉम विच एंड अप टू नाउ I have always put that down as Max's clever nonsense. It really does seem not life but a play. And I did amuse me enormously to watch, you can say, W's, that is Wilcox, that is their family. Now Mrs. Wilcox, kya bola? Now Mrs. Wilcox has come in. Okay? Theek hai. So basically, मैं आपको ये सब क्यों बता रहा हूं? ठीक है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं बिकॉज, ठीक है ना, ठीक है, वी नीड टू डिस्टिंग्विश बिटवीन यू कैन से व्हाट इज लाइफ एंड व्हाट इज अ प्ले. ओके, ठीक है, ओके, बिकॉज लाइफ इज समटाइम्स लाइफ एंड समटाइम्स ओनली अ ड्रामा. सो आई विश यू टू डिस्टिंग्विश बिटवीन ड्रामा एंड लाइफ. ठीक है, ओके, नाउ यू कैन से आई हैव ऑलवेज पुट दैट डाउन एज Max's clever nonsense, but this morning it really does seem not life but a play. आज सुबह को देख रहा हूं, it is not a life but it is a play, and it did amuse me enormously to watch
W's. तो मैं ये विलकॉक्स की फैमिली को देखता रहता हूं एंड नाउ मिसेस विलकॉक्स हैज कम इन. सो वापस बात यही हुई, ये जो ऑथर है वो कहीं पे बैठे बैठे इसको लिख रहा है. कहां पे बैठे हैं? दे आर सिटिंग एट मिस्टर विलकॉक्स और विलकॉक्स फैमिली. ओके ठीक है. ओके सो विलकॉक्स की फैमिली के गार्डन में बैठे बैठे लिख रहे हैं एंड ही इज एक्सप्लेनिंग एवरीथिंग व्हाट इज हैपनिंग अराउंड देम. सो देयर इज मिसेस विल्सन गोइंग समवेयर कटिंग डाउन समथिंग ठीक है एंड हेल्पिंग मिस्टर विलकॉक्स इज प्लेइंग समथिंग ये सुनो. और वहां पे उनको स्नीजिंग हो रही है और ईवी है जो उनको मदद कर रही है ये सुनो. आई थिंक दिस इज प्रीटी क्लियर. ग्रेट. चलिए दोस्तों अगर आपको ये पैराग्राफ समझ में आया ठीक है, मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करी ठीक है. ओके तो दोस्तों इसके ऊपर ये द मोस्ट कॉम्पेलिंग एविडेंस द नैरेटर गिव्स दैट हिज एनवायरमेंट डज सीम नॉट लाइफ बट अ प्ले. ठीक है, कैसे किस एविडेंस के बेसिस के ऊपर हम बोल सकते हैं दैट द नैरेटर इज सेइंग द लाइफ इज अ प्ले. बताइए दोस्तों. आई थिंक यू आर एबल टू सी दिस. आई एम शोइंग यू इन द फुल स्क्रीन, डोंट वरी अबाउट. ओके आई एम शोइंग यू दिस इन अ फुल स्क्रीन. टेल मी व्हाट शुड बी द आंसर. इशिता बोलते आंसर सी है. इशिता क्यों? नाउ व्हाई दिस फोकस ऑन स्मेल. ठीक है ओके व्हाई सॉरी यू आर सेइंग सी द एक्टिविटीज ऑफ विलकॉक्स फैमिली. ठीक है वो प्ले है, ऐसा क्यों आपको लग रहा है? ओके रुशान आप कंफ्यूज हो, डोंट वरी आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दिस टू यू. सो आप चिंता ना करें. बताइए आंसर क्या होगा. दोस्तों यू नीड टू गिव मी रीजन. ओके व्हेन यू आर सेइंग सी ओके देखिए दोस्तों लास्ट लाइन में लिखा था दैट इट डिड अम्यूज मी एनॉर्मसली टू वॉच डब्ल्यूज. ये सुनो इसकी वजह से उनको लगता है कि लाइफ इज नॉट अ लाइफ बट इट इज प्ले. ओके इट इज अ प्ले. ओके सरंदार बिकॉज द एक्टिविटीज ऑफ होल फैमिली डज नॉट सीम टू बी नॉर्मल. ओके परफेक्ट है. ये सुनो द ऑथर ये जो सेंटेंस लिखा था इसकी वजह से हम बोल सकते हैं दैट सी शुड बी द आंसर. ये सुनो बिकॉज देर इज नो सिंगल कैरेक्टर बट इट इज अ ड्रामा ऑफ लाइफ. When we are looking them collectively, there is Mrs. Wilcox, there is Mr. Wilcox, then there is E.B. Yes or no? That means, अब देखिए D तो irrelevant था, D तो answer हो ही नहीं सकता. B बोलता है bucolic and natural scenery, उसकी वजह से वो play नहीं होता है भैया, वो तो situation है. ठीक है, situation does not convey that idea. Okay, A बोलता है Mrs. Wilcox love for garden and E बोलता है the comedy of Eve. Sneezing while exercising, ये सही बात नहीं है. ये सुनो देखिए रोशन पांडे ये इसलिए नहीं होगा कि मिसेस विलकॉक्स के लव की वजह से वो प्ले बन गया. नहीं, उसने मिसेस विलकॉक्स के लव फॉर गार्डन को इनकार नहीं किया. उन्होंने डिस्क्राइब जरूर किया दैट मिसेस विलकॉक्स हैज अ लव फॉर गार्डन. फिर उन्होंने मिस्टर विलकॉक्स पे चले गए, स्नीजिंग के बारे में बातें करने लगे. ये सुनो सो देयरफॉर This is not the answer. Answer would be C. I hope it is clear to everyone. सबको बात समझ में आ रही है. Very good. चलिए अगला सवाल बहुत ही मजेदार है. In his letter, the narrator's tone is mainly. उनका टोन कैसा है? ठीक है कोई बताएगा मुझे उनका टोन कैसा है? रोमेंटिक है, एक्सटेटिक है, एपोलोजेटिक है, चीयरफुल है, रिफ्लेक्टिव है. पूजा बोलते हैं आंसर है सी. ओके सारंगधार बोलते हैं आंसर ई है. ओके पूजा एपोलोजेटिक कैसे हुआ? वो पूरा लेंथी डिस्क्रिप्शन है. दिस लॉन्ग लेटर इज बिकॉज आई एम राइटिंग बिफोर ब्रेकफास्ट. ठीक है उसने ये जरूर यहां पे दिस लॉन्ग लेटर
ये बोलने की जरूर कोशिश करी, यहाँ पे थोड़ा एपोलॉजी का विचार आया, बट पूरे पैराग्राफ में एपोलॉजी तो आया नहीं। ये सुनो, सो इट इज रियली इंपॉर्टेंट, आई एग्री। ठीक है पूजा, जब आप ये एपोलॉजेटिक बोलते हो कि उसने शुरुआत जरूर करी, ये सुनो, बट ये शुरुआत करने के बेसिस के ऊपर हम ये नहीं बोल सकते, हम ये नहीं बोल सकते हैं कि वो एपोलॉजेटिक है। ये सुनो, सिर्फ शुरुआत के बेसिस के ऊपर नहीं बोल सकते हैं। ये सुनो, ग्रेट। चलिए, मानस अरोड़ा बोलते हैं ई। मानस, आपको रिफ्लेक्टिव क्यों लगा बताइए। मानस When you are reflective, ठीक है, आप क्या करते हो, आप कोई प्रीवियस पास्ट की कोई चीज के बारे में बात करते हो, देन यू टेक अ पॉज, देन यू स्टार्ट रिफ्लेक्टिंग, ये क्यों हुआ, फलाना क्यों हुआ, वाई इट टू प्लेस, दैट इज वॉट द रिफ्लेक्शन इज। ये सर नो, ठीक है। जैसे मानस, अभी आप रिफ्लेक्ट कर रहे होंगे कि मैंने ई क्यों सोचा, है ना, मेरे दिमाग में क्या रीजन आया। आप जब ये सोच रहे हो, देन यू आर रिफ्लेक्टिंग। ओके दोस्तों, यहां पे पूरी राइटिंग डिस्क्रिप्टिव है। ये सुनो, पूरी राइटिंग डिस्क्रिप्टिव है, वो डिस्क्राइब कर रहा है, ठीक है। साथ साथ में एक तरीके से देखें तो ऑब्जर्वेशनल है, ऑब्जर्वेशन करता है, ही इज नॉट रिफ्लेक्टिंग, ठीक है। सो देयरफॉर रिफ्लेक्शन इज नॉट अप्रोप्रिएट, एपोलॉजेटिक इज नॉट अप्रोप्रिएट। ओके नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट रोमेंटिक, ठीक है। नाउ when he is going for, let's say romantic, अगर हम बात करें, ओके, यहां पे अगर वो बहुत फैसिनेटेड होगा कोई पर्टिकुलर चीज के प्यार में होता, ठीक है, तो हम रोमेंटिक के बारे में बात करते हैं। सो दिस इज ऑब्वियसली नॉट ओके। ही इज एक्सटेटिक, ही इज एक्सट्रीमली हैप्पी, एक्सटेसी ऑन अ स्केल ऑफ हैप्पीनेस का स्केल 0 to 10 में ecstasy is coming on the scale of 100, that is called ecstasy, ठीक है। उतना ज्यादा excitement है, no, नहीं, so therefore answer क्या होगा, cheerful। दोस्तों देखिए, writer writes with lot of amusement, he has an eye for detail, ठीक है, okay, ये करता है, okay, he is not writing with deep sympathy, sympathy के साथ है नहीं, इसलिए वो apology नहीं है। ये सुनो, उसका डिस्क्रिप्शन है, ऑब्जर्वेशन है, वो उसके ऊपर पछतावा नहीं करता है, रिपेंट करता तो एपोलॉजी करता। ये सुनो, ठीक है। सो दोस्तों, नैरेटर इज नॉट पॉजिंग फॉर कंसीडरिंग डिटेल एंड देयर बाय ही इज नॉट आल्सो रिफ्लेक्टिव, ठीक है, ही इज रादर टॉकिंग अबाउट डायनेमिक एक्टिविटीज हैपनिंग एट विलकॉक्स हाउस एंड देयर बाय is jumping from one event to another, so thereby he is very positive about it, he is amusing also, and thereby answer would be cheerful. I think this is pretty clear, yes or no, sabko baat samajh mein aa rahi hai, great, chaliye, to ye tha hamare samne ek paragraph, now we go to another paragraph, okay, let's read it, hai na, hum samajhte hain, aap mere sath padhiyega dosto, it will help you to understand this, theek hai। ये पैराग्राफ एक स्लाइड है, दूसरी स्लाइड है, ठीक है, एंड देन वी गो टू, यू कैन से द क्वेश्चंस, ओके, दिस टू पैराग्राफ्स आर प्रोवाइडेड इनटू टोटल 2 slides, ओके, वी विल ट्राई एंड लर्न अबाउट इट, ओके, एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जस्ट अ मिनट, ओके ग्रेट, लेट्स स्टार्ट। ऑल चिल्ड्रन एक्सेप्ट वन ग्रो अप, सभी बच्चे ग्रो होते हैं एक्सेप्ट वन, दे सून नो, मतलब कौन, जो ग्रो अप होते हैं वो लोग, दे सून नो दैट दे विल ग्रो अप इन द वे वेंडी न्यू वॉज दिस, ठीक है, वेंडी भी इसी तरीके से ग्रो अप करेगी, ऐसा वेंडी को भी पता था। वन डे व्हेन शी वॉज 2 year old, she was playing in a garden and she plucked another flower, ran with it, but I suppose she must have looked rather delightful, for Mrs. Darling put her hand to her heart and cried, oh
Why can't you remain like this forever? Okay. So basically क्या हुआ, एक दिन जब यू कैन से ये वेंडी गार्डन में से एक फ्लावर तोड़ के लाई और वो अपनी मदर के पास पहुंची, तो वो मदर थी मिसेस डार्लिंग, उन्होंने उसके हार्ट के ऊपर अपना हाथ रखा और बोला, Why can't you be like this forever? आप इतने छोटे क्यों नहीं रहते हो, आप ग्रो अप क्यों हो जाओगे? This was all that passed between them on the subject. But henceforth, Wendy knew that she must grow up. ठीक है, मिसेस डार्लिंग का इच्छा था कि वो इतने ही एज की रहे, बट वेंडी को लगा कि अब तो उसको बड़ा होना पड़ेगा. यू ऑलवेज नो आपको ग्रो होना है, ऐसा आपको पता ही होता है दो साल के बाद. टू इज द बिगिनिंग ऑफ द एंड. ठीक है, ओके, ऑफकोर्स दे लिव्ड एट 14, देयर हाउस नंबर ऑन देयर स्ट्रीट, एंड अंटिल वेंडी केम हर मदर वॉज द चीफ वन. ठीक है, जब तक वेंडी थी नहीं तब तक वो चीफ थी, मेन अकेली लेडी थी. शी वॉज अ लवली लेडी विथ अ रोमेंटिक माइंड एंड सच अ स्वीट मॉकिंग माउथ. ठीक है, ओके, अब यहां पे मिसेस डार्लिंग को डिस्क्राइब किया जा रहा है दैट शी इज अ लवली लेडी विथ अ रोमेंटिक माइंड एंड सच अ स्वीट मॉकिंग माउथ. हर रोमेंटिक माइंड वॉज लाइक अ टाइनी बॉक्सेस वन विद इन अनदर दैट कम फ्रॉम पजलिंग ईस्ट. हाउएवर मेनी यू डिस्कवर देयर इज ऑलवेज वन मोर एंड हर स्वीट मॉकिंग माउथ हैड वन किस ऑन इट दैट वेंडी कुड नेवर. सो जो लेडी थी वो कैसी थी दोस्तों, जब आप पढ़ते हो, ठीक है, जब आपको ये बात पढ़ते पढ़ते चीज समझ ना आए, ठीक है, आगे मत पढ़ो, इसको दो बार पढ़ो. दिस इज इंपॉर्टेंट, यू मस्ट रीड इट ट्वाइस, दिस इज क्रूशियल. देखिए दोस्तों, ये जो मिसेस जो डार्लिंग थी वो कैसी थी, शी हैड अ रोमेंटिक माइंड. ठीक है, शी वॉज अ लवली लेडी एंड शी वॉज हैविंग अ स्वीट मॉकिंग माउथ. ठीक है, रोमेंटिक थी, उसका माइंड कैसा था, एक टाइनी बॉक्स जैसा था जिसके अंदर बॉक्स के अंदर बॉक्स के अंदर बॉक्स होता है, विच इज लाइक पजलिंग ईस्ट. यू नो, आपने कभी यू कैन से जापानीज गुड़िया, जापानीज डॉल के बारे में देखा होगा. जापानीज डॉल्स आर एक डॉल के अंदर डॉल, डॉल के अंदर डॉल होता है. ठीक है, दैट इज वॉट पजलिंग ईस्ट, दैट इज वॉट ऑफ द ईस्ट. ईस्ट कैसा है, पजलिंग है. ठीक है, तो जैसे यहां पे बॉक्स है, बॉक्स के अंदर बॉक्स है, तो जो मिसेस डार्लिंग है उसका माइंड कैसा है, बॉक्स के अंदर बॉक्स, बॉक्स के अंदर बॉक्स. ठीक है, हाउएवर मेनी यू डिस्कवर देयर इज ऑलवेज वन मोर, आपको कुछ जानकारी मिलेगी फिर आपको और नई जानकारी मिलेगी. एंड हर स्वीट मॉकिंग माउथ हैड वन किस ऑन इट दैट वेंडी कुड नेवर गेट. ठीक है, मतलब उसका मॉकिंग माउथ है. ठीक है, वो मॉकिंग माउथ इसलिए है क्योंकि वो माउथ था किस करने के लिए, बट वेंडी को कभी मिला नहीं. ये सुनो, ठीक है, दो देयर इट वॉज परफेक्टली कॉन्स्पिक्यूअस इन द राइट हैंड कॉर्नर. ठीक है, ओके, सो उसका माउथ था, ठीक है, जो वेंडी को कभी किस मिली नहीं, इसकी वजह से उसको बोला गया मॉकिंग माउथ. ओके, आगे देखते हैं. द वे मिस्टर डार्लिंग वॉज दिस, डार्लिंग को कैसे मिस्टर डार्लिंग ने शादी के लिए मनाया कैसे. ठीक है, उसका यहां पे एग्जांपल दिया है. द मैनी जेंटलमैन हु हैड बीन बॉयज व्हेन शी वाज गर्ल डिस्कवर्ड साइमल्टेनियसली दैट दे लव्ड हर, दे ऑल रैन टू हर हाउस टू प्रपोज टू हर एक्सेप्ट मिस्टर डार्लिंग. सभी लड़कों ने उनको प्रपोज किया, मिस्टर डार्लिंग ने नहीं किया. मिस्टर डार्लिंग टूक अ कैब एंड नीप्ड इन फर्स्ट एंड शी गॉट हर, ही गॉट ऑल ऑफ हर एक्सेप्ट. ठीक है, तो उन्होंने प्रपोज नहीं किया, वो कार लेके पहुंच गए उसके घर पे और मिसेस डार्लिंग को वो पसंद आ गए. मिसेस डार्लिंग ने मिस्टर डार्लिंग के साथ शादी कर ली होगी, दैट इज वॉट ही गॉट ऑल ऑफ हर एक्सेप्ट द इनरमोस्ट बॉक्स एंड द किस. ठीक है, मतलब मिसेस डार्लिंग कैसी है, बॉक्स बॉक्स अंदर बॉक्स, दैट इज पजलिंग. ठीक है, पर उन्होंने मिस्टर डार्लिंग को भी कभी किस नहीं किया. ही नेवर न्यू अबाउट दैट बॉक्स. ठीक है,
कभी भी उनको इतना डीप पता नहीं चला, ठीक है, कि मिसेस डार्लिंग के डीप में क्या है। इन द टाइम ही गिव अप ट्राइंग फॉर द किस, वेंडी थॉट नेपोलियन कुड हैव गॉट इट, बट आई कैन पिक्चर हिम ट्राइंग एंड देन गोइंग ऑफ इन अ पैशन स्लैमिंग द डोर। मतलब नेपोलियन को भी नहीं मिलेगा, वेंडी को लगा शायद नेपोलियन को मिल जाए किस मिसेस डार्लिंग की तरफ से, पर ये नेपोलियन को भी नहीं मिलेगा। दिस इज व्हाट द आइडिया इज। आई होप इट इज वेरी क्लियर टू यू। इज दिस स्टोरी क्लियर टू यू? दिस इज इंटरेस्टिंग। द ऑथर इज टॉकिंग अबाउट, यू कैन से दिस वेंडी, ऑथर इज टॉकिंग अबाउट मिसेस डार्लिंग, ऑथर इज टॉकिंग अबाउट मिस्टर कैरेक्टर। वेंडी इज अ डॉटर, 2 साल की है, यस और नो, ठीक है। और मिसेस डार्लिंग चाहते हैं कि वो छोटी रहे, वेंडी चाहती है वो बड़ी बन जाए। पर बाद में पूरी कहानी शिफ्ट हो गई मिसेस डार्लिंग के ऊपर, और मिसेस डार्लिंग कैसी है, ठीक है, मिसेस डार्लिंग का जो माइंड है ना, ठीक है, वो कैसा है, ठीक है, मिसेस डार्लिंग का जो माइंड है दैट इज रोमांटिक माइंड है, बट इट इज टाइनी बॉक्सेस, बॉक्स के अंदर बॉक्स, बॉक्स के अंदर बॉक्स, मतलब उसका माइंड पजलिंग है, यस नो, पजलिंग है। एंड हर माउथ इज अ मॉकिंग माउथ, मॉकिंग इसलिए बोला ऑथर ने क्योंकि वो किस नहीं देता है, उस माउथ से दिस लेडी इज नॉट किसिंग, ओके, चलिए ग्रेट। अब देखते हैं दोस्तों, बहुत ही मजेदार सा क्वेश्चन यहां पे क्रिएट हो रहा है, ठीक है। द पैसेज बेस्ट डेमोन्स्ट्रेट्स विच नैरेटिव टेक्निक, ये नैरेटिव टेक्निक कौन सी है, मजेदार है दोस्तों। आई विल एक्सप्लेन ऑल मेथड्स, ओके, तब आपको पता चलेगा शायद आंसर, ओके, चलिए ग्रेट। यू ऑल अंडरस्टैंड, यू कैन से दिस वेरियस मेथड्स। सो पहला है डिनाउमेंट, ओके, द फर्स्ट वर्ड इज डिनाउमेंट, ओके। सो डिनाउमेंट का मतलब होता है, ठीक है, कि भैया अ फाइनल पार्ट ऑफ अ प्ले और अ फिल्म और अ नैरेटिव इन विच द प्लॉट इज एक्सप्लेन्ड, फाइनल में कोई चीज एक्सप्लेन करी गई है, यस और नो? बहुत सारे मूवीज में ऐसा होता है, डिनाउमेंट, यस और नो? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, दैट इज अ नैरेटिव टेक्निक, ओके। इज दिस डिनाउमेंट, जहां पे फाइनल प्लॉट में सब कुछ एक्सप्लेन किया जाता है? नो, यस और नो? ठीक है, पैराग्राफ सब कुछ क्लियरली बताता है, देयरफॉर ए इज नॉट द आंसर। दोस्तों कैरेक्टराइजेशन, देयर आर कैरेक्टर्स आर बीइंग प्रोवाइडेड, वेंडी, ठीक है, मिस्टर डार्लिंग, मिसेस डार्लिंग, ठीक है, ये थोड़ा लग तो रहा है। फोर शेडोइंग, व्हाट इज फोर शेडोइंग? वेंडी के चाइल्डहुड के बारे में फोर शेडो करते हैं, ये सुनो कि भैया कैसा उसका लाइफ था, क्या करती थी वो, ठीक है, बराबर है, उसका ग्रो अप करने का विचार था, ये सुनो, पर तो शुरुआत में बोला, बाद में इधर और इधर पैराग्राफ में नहीं बोला है, फोरशेडिंग हुआ ही नहीं है। मतलब कि भाई वेंडी के विचार से वेंडी को कैरेक्टर बनाकर, उसको मेन कैरेक्टर बना के उसकी लाइफ में क्या हो रहा था वो बताया नहीं, ऐसा नहीं है, ओके, ग्रेट, ठीक है, ओके, अच्छा, सी, ठीक है, पैथोस, ठीक है, ओके, पैथोस क्या था? पैथोस है पेन है, बराबर है। आप देखिए दोस्तों, यहां पे जो मिसेस डार्लिंग थी उन्होंने क्राई करके बोला था, ओ व्हाई कांट यू रिमेन लाइक दिस फॉरएवर, ठीक है दोस्तों, ये उसने बोला था, देयर इज अ सिंपैथी। पर दोस्तों ये समझिए, यहां पे सिंपली वो पेन के बारे में बात नहीं थी, वो एक छोटा सा पार्ट था, ठीक है, ओ व्हाई कांट यू रिमेन लाइक दिस फॉरएवर, इट इज अ स्मॉल पेन, ठीक है, इट इज नॉट द फोकस ऑफ द पैसेज, यस और नो? सो देयर बाय डी मिसेस आउट द इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है, देयर इज नो आयरनी, देयर इज नो कॉन्ट्राडिक्शन, सो देयरफॉर दिस इज नॉट एप्रोप्रिएट। सो व्हाट इज द बेस्ट आंसर? कैरेक्टराइजेशन, परफेक्ट है दोस्तों, द आंसर इज कैरेक्टराइजेशन, यस, इज दिस कंफर्टेबल टू एवरीवन? सबको ये बात समझ में आई? वेरी गुड, वी गो क्वेश्चन 4। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है, दैट इज इंटरेस्टिंग, बहुत मजेदार है। ये बोलता है द ऑथर्स डिस्क्रिप्शन
of Mrs. Darling's sweet mocking mouth implies what? बताइए दोस्तों, ठीक है, जब नैरेटर ये बोलता है कि मिसेस डार्लिंग का जो माउथ है दैट इज स्वीट मॉकिंग माउथ, व्हाट डज इट मीन, उसका मतलब क्या है बताइए, व्हाट डज द ऑथर डिस्क्राइब, व्हाट डज ऑथर इंप्लाई आउट ऑफ दिस, सारंगदार कैरेक्टराइजेशन सबका था, वेंडी का था, मिसेस डार्लिंग का था, मिस्टर डार्लिंग का था, सबका कैरेक्टराइजेशन था। आप देखिए ना, मिस्टर डार्लिंग को डिफाइन कैसे किया, इतने आए ठीक है, और उन्होंने उसको प्रपोज किया, पर बाद में उन्होंने अपना तरीका बदला। यहाँ पे मिसेस जो सॉरी यहाँ पे वेंडी का भी कैरेक्टराइजेशन अच्छे से किया था, ये सर नो, सो दिस इज अ कैरेक्टराइजेशन इन अ क्लियर वे, ओके। चलिए बताइए दोस्तों, स्वीट मॉकिंग माउथ, दोस्तों ये बहुत मजेदार है। While pretty Mrs. Darling frequently chides other, to chide someone is to scold someone. Okay? देखिए दोस्तों, यहां पे बात क्या थी, जो Mrs. Darling थी ना, ठीक है, वो puzzling थी, बराबर है, वो बॉक्स के अंदर बॉक्स, बॉक्स के अंदर बॉक्स वाली थी, मतलब वो अपने प्यार को पूरा एक्सप्रेस नहीं करती थी, वो अपने प्यार को पूरा एक्सप्रेस नहीं करती थी, उसका प्यार किसी को मिला नहीं, ना उसकी बेटी को ना उसको पति को, क्योंकि उसने कभी किस किया नहीं, तो पहला है नहीं। ऑल्दो सब्जेक्ट टू स्लाइस रिग्रेट, मिसेस डार्लिंग्स माउथ इज स्टिल प्लेजेंट इन अपीयरेंस। दोस्तों ये कोई लिटरल मीनिंग था नहीं, फिजिकल एट्रीब्यूट के बारे में तो बात नहीं थी, ठीक है, ये कोई फिजिकल एट्रीब्यूट के बारे में बात नहीं थी, और इसकी वजह से ये गलत हो जाएगा, क्योंकि ये तो फिजिकल एट्रीब्यूट बोलता है, ठीक है, सो देयरफॉर बी इज रॉन्ग। मिसेस डार्लिंग यूजेस हर वर्ड्स टू गेट हर अवे, ठीक है, सो दोस्तों मिसेस डार्लिंग अपने शब्दों के द्वारा अपना काम कर पाती है, ऐसा भी नहीं है, ये सुनो, शी इज लाइक अ पजल, शी इज नॉट गिविंग लव, ठीक है, सो देयरफॉर दिस इज ऑल्सो नॉट राइट। द डिस्क्रिप्शन इम्प्लिसिटली लाइकन्स मिसेस डार्लिंग टू अ मॉकिंग बर्ड विच सिंग्स अ स्वीट सॉन्ग यट इज अ ट्रिक्स्टर। दोस्तों यहां पे ट्रिक्स्टर के बारे में कोई बात नहीं हुई है, दैट मिसेस डार्लिंग इज अ ट्रिक्स्टर, ये तो बात ही नहीं है, ये सुनो, सो डार्लिंग इज अ लविंग वुमन, येट शी डज नॉट होली गिव हर लव अवे इज अ परफेक्ट आंसर। ना उन्होंने अपनी बेटी वेंडी को किस किया, ना उन्होंने अपने हस्बैंड को क्रिस किस किया, एंड देयर बाई आंसर इज ई। दोस्तों जब आप मेरे साथ पढ़ रहे हो तब आपको ये बातें समझ में आ रही है, बिल्कुल मेरा मानना है कि अगर आप अकेले इसको करते, पहली बार इसको करते, आई एम श्योर आप बिल्कुल गलत करते, आपको इसमें हेड और टेल ही नहीं मिलता, बट बाय वर्किंग विथ मी आई एम श्योर यू आर एबल टू गेट दिस आइडिया कि इसको पढ़ना कैसे है, समझना कैसे है और डिसाइफर कैसे करना है। ओके, दिस इज वंडरफुल दोस्तों, ओके चलिए ग्रेट। क्वेश्चन नंबर 5, ओवरऑल फ्रॉम दिस पैसेज यू कैन इन्फर दैट मिसेस डार्लिंग कैसी है, बताइए दोस्तों मिसेस डार्लिंग के बारे में आप क्या इन्फर कर सकते, देखिए बहुत अच्छे अच्छे शब्द बोले थे, ठीक है, बिफोर वेंडी कम हियर, बिफोर वेंडी वॉज देयर, ठीक है, ओके, शी वॉज द चीफ, है ना, अंटिल वेंडी केम हर मदर वॉज द चीफ वन, ठीक है, तो उसकी मदर चीफ थी, मतलब उनकी मदर थी पावरफुल थी, ये सुनो, ये पहला हो गया, बराबर है। दूसरा पॉइंट, उनके अंदर बॉक्स के अंदर बॉक्स है, है ना, शी इज लाइक पजलिंग ईस्ट, ठीक है, सो शी इज लाइक एनिग्मा, ये सुनो, शी इज एनिग्मेटिक पर्सनालिटी, ये सुनो, शी इज एनिग्मेटिक पर्सनालिटी, ये सुनो, शी इज पावरफुल एट द सेम टाइम शी इज एनिग्मेटिक, पहला ऑप्शन है, डोमिनेंट एंड कॉम्प्लेक्स वुमन पॉसिबल है, एक्सीडेंटली डिनाइज दोस अराउंड हर, ऐसा तो कुछ बोला ही नहीं है, दैट शी एक्सीडेंटली डिनाइंग, नो दोस्तों ये समझिए, शी इज चीफ, वहां से डोमिनेंट हुआ, शी इज पजलिंग, बॉक्स के अंदर बॉक्स, बॉक्स के अंदर बॉक्स,
thereby complex बोल सकते हैं. शी इज आर्टिस्टिक एंड एब्सेंट माइंडेड, इसके बारे में कोई बात हुई नहीं है. हैज अ ट्रबल्ड मैरिज, ये भी नहीं बोला है दैट मिस्टर डार्लिंग को इससे परेशानी हो रही है, दैट मिसेस डार्लिंग इज नॉट किसिंग और इसकी वजह से उनको दिक्कत हो रही है और इसकी वजह से ट्रबल्ड मैरिज है, ऐसा तो नहीं बोल सकते. शी डज नॉट सीम टू नो वॉट शी वॉन्ट्स, ऐसा भी कुछ बोला नहीं है. सो बेटर आंसर वुड बी ए. इज दैट वेरी क्लियर टू एवरीवन, समझ में आ रहा है? वेरी गुड, आई एम हैप्पी दैट यू गाइज आर एबल टू कैच दिस इश्यूज, ग्रेट. चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब हम चलते हैं एक अगला पैराग्राफ. ठीक है, ये हम बात कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है, हमारे पास इस तरीके से है ना, टोटल दो स्लाइड्स होगी और दो स्लाइड्स के बाद हमारे पास क्वेश्चंस होंगे, ओके. और ये क्वेश्चंस थोड़े से कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं, सो बी मेंटली प्रिपेयर्ड, ओके, बी मेंटली प्रिपेयर्ड. ध्यान दीजिएगा, वी आर पुटिंग ठीक है से राइट इंफॉर्मेशन फॉर यू, ग्रेट. लेट्स स्टार्ट. आई डिड नॉट गिव हिम वेरी क्लोज अटेंशन, ठीक है, वहां से ये पैराग्राफ चालू हुआ, आप मेरे साथ पढ़िए. आई डिड नॉट गिव हिम वेरी क्लोज अटेंशन, द फैक्ट इज आई वॉज मोर इंटरेस्टेड इन हिज ओन एडवेंचर्स देन इन हिज पॉलिटिक्स, मैंने उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, मैं उसके एडवेंचर पे ध्यान दे रहा था. आई रेकंड, तो यहां से कॉन्ट्राडिक्शन क्रिएट हुआ, आयरनी क्रिएट होना चालू हुआ. आई रेकंड दैट यू कैन से कैरोलिड्स एंड हिज अफेयर्स वर नॉट माई बिजनेस, Leaving all that to him, so I went to this Carolids. Yes or no? मैं उसके काम पे ध्यान नहीं दे रहा था. So a lot that he said slipped clean out of my memory. क्योंकि मैं उनके काम पे ध्यान नहीं दे रहा था, तो वो जो भी बोलेंगे उसमें मेरा कोई मतलब ध्यान ही नहीं था, तो मैंने कोई चीज उसको याद रखी नहीं, मेरे दिमाग से निकल गई. I remember that he was a very clear that danger. That he was very clear that the danger to Carolides would not begin till he had got to London and would come from the very highest quarters where there would be no thought of suspicion. So yahan pe do character hai, ek I jo narrator hai wo, aur dusra hai Carolides, aur ye teesra banda aa gaya, he, we have to see ye banda kaun hai, okay. I remember, ये तो तीसरा बात very clear that the danger to Carolides would not begin till he had got to London and would come from the very highest quarter where there would be no thought of suspicion. He mentioned the name of a woman, Julia, you can say Checheni, as having something to do with the danger. She would be the decoy to get Carolides out of the care of his guards. ठीक है, he talked too about a black stone and a man that lisped in his speech, and he described very particularly somebody that he never referred to without a shudder, an old man with a young voice who could hood his eyes like a hawk. My dear students, जब आप इसको पढ़ते हो ठीक है, तब आपको उसको समझना पड़ेगा कैरेक्टर कौन सा है. कैरेक्टर, यू आर नॉट एबल टू गेट दिस आइडिया. दोस्तों दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट है ना, ये बात को समझना बहुत जरूरी है. ठीक है दोस्तों, है ना, ये बात को समझिए कि यहां पे ये जो ही है वो कौन है, उसको आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है. ये सुनो ठीक है, देखते आगे, शायद आगे जाकर हमें कुछ पता चले. ही स्पोक अ गुड डील अबाउट डेथ टू. He was mortally anxious about winning through with his job, but he did not care a rush for his life. ठीक है, I reckon it is like going to sleep when you are pretty well tired out and waking to find a summer day with the scent of hay coming in at the window. I used to thank God for such mornings way back in blue grass country. And I guess I will thank him when I am on the other side of Jordan. So, मैं जहां रहता था वहां पे मैं सुबह उठता था तो बहुत अच्छी दुनिया होती थी. अब मैं इस बंदे को थैंक करूंगा. ये सुनो,
because I am, you can say, waking up in the other side of Jordan, तो मुझे भी ऐसा ही दुनिया दिखने को मिलेगा. Yes or no? Next day, he was much more cheerful and read the life of Stonewall Jackson much of the time. I went out to dinner with a mining engineer. I had got to see on business and came back about 10:30 in time for our game of chess before turning in. Okay? तो ये तो बहुत मजेदार कॉम्प्लेक्स होने लगा है. Yes or no? This is interesting. समझिए दोस्तों, बहुत मजेदार सी चीज यहां पे डेवलप हो रही है. Yes, यहां पे ऑथर यू कैन से कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है. ठीक है, जब वो बोलता है आई रेकन इट इज लाइक गोइंग टू स्लीप व्हेन यू आर प्रीटी वेल टायर्ड आउट एंड वेकिंग टू फाइंड समर डे विद द सेंट ऑफ हे कमिंग इनटू द विंडो इन द विंडो. ठीक है, ये सब जो बोल रहा है, देन ही इज टॉकिंग अबाउट कि भैया किस तरीके से ये जो बंदा है ना, ठीक है, ये बंदा जो कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है वो कौन है, क्या है, वो देखने की कोशिश कर रहा है. ओके, चलिए ग्रेट, देखते हैं. आधी अधूरी इंफॉर्मेशन है. कैन वी गो टू द क्वेश्चन विद आधी अधूरी इंफॉर्मेशन? प्लीज टेल मी. कैन वी गो टू द अधूरी इंफॉर्मेशन? ओके ग्रेट. सो वी हैव टू फर्स्ट क्वेश्चन दैट दिस इज द ऑथर, दैट इज अ नैरेटर. आई इज अ नैरेटर. ओके ग्रेट. आफ्टर अ नैरेटर, नैरेटर टॉक्स अबाउट कैरोलाइट्स, दैट इज अनदर कैरेक्टर. और कैरोलाइट्स के बारे में एक बंदा है, ठीक है, आई रिमेंबर ही वॉज वेरी क्लियर दैट द डेंजर टू कैरोलाइट्स. ठीक है, नाउ हु वॉज ही? ओके, so the fact I was more interested in his I did not give him very close attention. The fact I was more interested in his own adventure than in his high politics. I reckon that Carolides and his affairs were not my business, leaving all that to him. So a lot that he said slipped clean out of. I remember he was, oh, matlab ye bhi Carolides ke bare mein baat ho rahi hai. Yes or no? Theek hai, ye bhi Carolides ke bare mein baat ho rahi hai. He mentioned the name of a woman, Julia Checheni, having something to do with her danger. ठीक है, तो ये एक और कैरेक्टर है. ये सुनो, ठीक है, जब he spoke a good deal about two, ठीक है, उसने किसके बारे में बात करी? डेथ के बारे में बात करी. बराबर है, ठीक है. He was mortally anxious about winning through with his job, but he did not care a rush for his life. I reckon it is like going to sleep when you are pretty well tired out and waking to find a summer day with the scent of hay coming into that window. जब आप मर जाओगे, मरने के बाद आप न्यू लाइफ में पैदा होंगे, ठीक है, तो कैसा आपको लगेगा? ओके, कैसा आपको लगेगा? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये सर नो, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट. हु इज टॉकिंग अबाउट डेथ? कैरोलाइट्स. कैरोलाइट्स इज टॉकिंग अबाउट डेथ, ठीक है. और ऑथर को क्या लगता है? आई रेकन इट इज लाइक गोइंग टू स्लीप वेन यू आर प्रीटी वेल टायर्ड आउट. मैं इसको याद करता हूं कैसे, कि जब मैं मर जाऊंगा, है ना, जब मैं मर जाऊंगा का मतलब क्या होता है, वो एक्सपीरियंस कर रहा है. ओके, ठीक है, दिस इज व्हाट ही इज टॉकिंग अबाउट. नेक्स्ट डे ही वाज मच चीयरफुल एंड रेड द लाइफ ऑफ स्टोन वॉल जैक्सन मच ऑफ द टाइम. आई वेंट आउट टू डिनर विद अ माइनिंग इंजीनियर. ठीक है, ये सब उन्होंने बोला है. यस और नो? इज दिस कंफर्टेबल? यस, ग्रेट. चलिए आगे बढ़ते हैं. ठीक है, सो क्वेश्चन क्या पूछा है? अब हमें समझ में आ गया है दैट देयर इज अ नैरेटर, देयर इज कैरोलाइट्स, और कैरोलाइट्स ये सब चीजों के बारे में बात करता है. यस और नो? ग्रेट. ठीक है, ग्रेट. पहला सवाल, व्हाट डज द फॉलोइंग लाइन एनालॉजाइज? एनालॉजी किसकी कर रहा है? आई एम श्योर यू नो एनालॉजी. आई रेकन इट इज लाइक गोइंग टू स्लीप व्हेन यू आर प्रीटी वेल टायर्ड एंड वेकिंग टू फाइंड समर डे व्हेन सेंट ऑफ हे कमिंग in at the window. So he is referring to a death. Yes or no? That is what the analogy is giving. Yes or no? Yes. What the narrator imagines the experience of death to be like? Yes or no? ठीक है. Does author, ठीक है दोस्तों, he spoke a good deal about death. He talked about it.
ठीक है, व्हेन ही सेइंग कोटेशन मार्क में है, समझो व्हेन ही सेइंग कोटेशन मार्क, ठीक है, सो देन इट इज नॉट नैरेटर सेज, इट इज यू कैन से स्टेटेड बाय कैरोलाइट्स, ठीक है, समझो ये बहुत ही ज्यादा गलत आंसर बन जाएगा, है ना, बहुत ट्रिकी बनता है, इज दिस कंफर्टेबल, इट इज ट्रिकी, क्यों ट्रिकी है, क्योंकि यहां पर नैरेटर इमेजिन नहीं कर रहा है, हु इमेजिन्स, ही मीन्स कैरोलाइट्स नॉट द नैरेटर, आई होप यू आर वेरी क्लियर अबाउट इट, वेरी गुड, नंबर टू द सेंसेशन ऑफ विनिंग थ्रू विथ वन्स जॉब, दैट इज नथिंग अबाउट विनिंग इज बीइंग डिस्कस्ड, ठीक है, द स्पीच इज लाइक हिज फ्लक्चुएटिंग मूड एज अ डेंजर टू कैरोलाइट्स अप्रोचेस, नो दिस इज एनालॉगस टू नैरेटर्स अर्लियर मेंशन ऑफ हिज कंपेनियंस हाई पॉलिटिक्स, नो व्हाट नैरेटर्स कंपेनियन इमेजिन्स द एक्सपीरियंस ऑफ डेथ टू बी लाइक, परफेक्ट है, हु इज कैरोलाइट्स, कैरोलाइट इज नैरेटर के कंपेनियन, एंड हाउ डज कैरोलाइट्स थिंक अबाउट डेथ इज बीइंग डिस्क्राइब्ड इन दिस लाइन, बिकॉज दिस लाइन इज कमिंग इन द कोटेशन मार्क, व्हेन इज कमिंग इन द कोटेशन मार्क इट डेफिनेटली मीन्स इट इज स्टेटेड बाय कैरोलाइट्स एंड देयरफॉर दिस इज द आंसर, यस और नो, आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस, ग्रेट, कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, कमिंग टू क्वेश्चन नंबर 7, इट कैन बी गैदर्ड फ्रॉम द पैसेज दैट कैरोलाइट्स कौन है, हु इज अ कैरोलाइट्स, बताइए दोस्तों हु इज अ कैरोलाइट्स, इज कैरोलाइट्स अ वुमन, श्योर नो, बिकॉज उसके बारे में ही यूज हुआ है, इज अ नैरेटर्स कंपेनियन, लुक्स प्रिटी गुड, यस इट इज नैरेटर्स कंपेनियन, अच्छा कंपेनियन के बारे में तो बहुत ज्यादा अच्छा बोला नहीं है, पर बोल सकते हैं कंपेनियन तो बोल सकते हैं, इज प्रेजेंटली इन डेंजर, ठीक है वो प्रेजेंटली इन डेंजर है, यस नो, इज दिस कंफर्टेबल, ठीक है, सो दोस्तों यहां पे अगर आप बात करें नैरेटर कैरोलाइट के बारे में याद करते हैं, यस नो, ठीक है, सो कैरोलाइट के बारे में जब बात करते हैं, ठीक है, दैट मींस कैरोलाइट के साथ क्या हुआ उसके बारे में बात हो रही है, यस नो, ठीक है, सो इज प्रेजेंटली इन द डेंजर, ये तो हो नहीं सकता है, विल बी रूइंड बाय कॉर्पोरेट सबोटेज, देयर इज नो डिस्कशन हैपनिंग अबाउट सबोटेज, ये नहीं है, यस नो, ही विल बी थ्रेटन्ड बाय सरप्टिशियस फोर्सेस, ये हो सकता है, ठीक है दोस्तों, यहां पे ही विल बी थ्रेटन्ड बाय सरप्टिशियस फोर्सेस, उन्होंने बोला था दैट कैरोलाइट्स इज इन डेंजर, ठीक है, जब वो लंदन में होगा तो, कैरोलाइट्स जब लंदन में होगा तो डेंजर में होगा, ये उन्होंने बोला है, ये सुनो, ठीक है, सो दोस्तों यहां पे आपको ये समझना जरूरी है कि ये जो पॉइंट है, ठीक है, विल बी थ्रेटन्ड बाय सरप्टिशियस फोर्सेस, ठीक है, एंड इज अ नैरेटर्स कंपेनियन, ये दोनों बहुत नजदीक लग रहा है, ठीक है, आप कौन सा सिलेक्ट करेंगे बताएंगे प्लीज मुझे, व्हाट शुड बी योर आंसर, सम ऑफ यू आर सीइंग बॉम्बे, ओके परफेक्ट है, क्योंकि वो उसका नैरेटर था, नैरेटर का कंपेनियन था, इसकी वजह से ये परफेक्ट चॉइस बैठती है, लेट्स टॉक अबाउट क्वेश्चन नंबर 8, द नैरेटर्स ग्रेटर इंटरेस्ट इन हिज कंपेनियंस एडवेंचर्स देन इन हिज हाई पॉलिटिक्स का मतलब क्या है, व्हाट डज दिस लाइन मीन, बताइए, नैरेटर्स ग्रेटर इंटरेस्ट इन हिज कंपेनियंस एडवेंचर्स देन हिज हाई पॉलिटिक्स, ठीक है, व्हाट डज दिस मीन, ओके, पॉलिटिकल मैन ये बोल नहीं सकते हैं, यस और नो, नैरेटर इज इनडिफरेंट टू हिज कंपेनियन, पॉसिबल है उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है, नैरेटर इज अ मैन ऑफ एक्शन, गलत, मोर कैन बी लर्न्ड फ्रॉम द कंपेनियंस डिस्क्रिप्शन ऑफ इवेंट्स
देन हिज पर्सनल बिलीव्स फॉर कमिटिंग टू अ कॉज गलत। ठीक है, उसको उसमें कोई इंटरेस्ट था ही नहीं, समझिए। ठीक है, सो आई रेकन केरलाइट्स एंड हिज अफेयर्स वर नॉट माई बिजनेस, लिविंग ऑल दैट टू हिम। सो अ लॉट दैट ही सेड स्लिप्ड क्लीन आउट ऑफ माई मेमोरी। अगर उसको ये बात होती ना तो उसको याद रखने की कोशिश करता, यस और नो? ठीक है, सो देयरफॉर आंसर वुड बी बॉम्बे। आंसर क्या होगा दोस्तों? बॉम्बे, यस और नो? चलिए ग्रेट दोस्तों, ठीक है, वेरी गुड, वेरी गुड, आंसर होगा बॉम्बे। माय डियर स्टूडेंट्स, ठीक है, माय डियर स्टूडेंट्स, ठीक है, आई एम श्योर दिस एंटायर जर्नी विद मी, ठीक है, ये जो हमने अभी पढ़ाई करी आपके साथ, इट वॉज फन, है ना, काफी मजा आया होगा। ठीक है, 8 क्वेश्चंस करे, बट दे आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड। ठीक है, मेक श्योर दैट यू वॉच दिस वीडियो वन मोर टाइम, रीड दिस आइडियाज वन मोर टाइम, ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इट थरली। ओके, सृष्टि राज बोलते हैं, सर आई एम नॉट गेटिंग योर वीडियो नोटिफिकेशंस एनी डे। सृष्टि, हमारे चैनल को आप वो बेल आइकन दबा दीजिए, यू विल गेट दैट लिंक। ओके, इज दिस कंफर्टेबल? यस, वेरी गुड। ठीक है, बजट सेशंस आर इंपॉर्टेंट है, वेरी गुड। ठीक है, और आपको प्रो टैलेंट के जो वीडियोस है वो आपको मिलेंगे, प्रीवियस वीडियोस आर अवेलेबल ऑन द यूट्यूब साइट ओनली। ओके, देयर इज नो ट्रबल टू दैट। ओके, चलिए ग्रेट है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग हियर एंड वॉचिंग दिस, दिस इज अ वंडरफुल वीडियो, है ना, काफी मजा आया, थोड़ा सा हेवी था, थोड़ा सा लोडेड था, कॉम्प्लेक्स था, बट आई एम श्योर यू विल बी इन अ पोजिशन टू डाइजेस्ट दिस एंटायर आइडिया। ओके, वे टू गेट अ डिटेल अंडरस्टैंडिंग अबाउट द पैसेजेस। ओके, मजा आएगा, फॉलो विथ मी, I'm going to help you out on this way only. Okay, great. Thank you very much. Okay, do not miss out to like this video, subscribe to our channel and tell to large number of people to be part of it. Okay, thank you. Have a great day.